नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ग्रीन इंटस्ट सिरप के बारे में, जो कि एक एंटी एलर्जिक सिरप है फ्रेंड्स। इसके पैक के बारे में अगर हम बात करें तो ये 100 ml का पैक है फ्रेंड्स, और इसका प्राइस आपको लगभग ये 44 से 45 रुपये में ईज़िली मेडिकल स्टोर पे आपको मिल जाएगी। फ्रेंड्स, ये बहुत ही फेमस सिरप है जो कि सर्दी खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो आइए जान लेते हैं इसके बारे में कुछ ख़ास बातें। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम बात करते हैं इसके डोसेज की। इसके डोसेज फ्रेंड्स, अडल्ट लोग, बड़े लोग 1 स्पून दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं। अगर हम बात करें चिल्ड्रंस की तो ये आपको 2 साल से ऊपर के बच्चों के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। 2 साल के पहले के बच्चों को आप ये सिरप ये ना दें। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं इसके पैकिंग की। आखिर ये अंदर से सिरप रहती कैसी है, तो मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं ये सिरप को। अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो इसके साइड इफ़ेक्ट आपको हो सकते हैं उल्टी, खुजली, घबराहट, अनिंद्रा, पेट दर्द, सिर दर्द। तो फ्रेंड्स, पहले मैंने आपको बताया कि इसके सर्दी खांसी पे इस्तेमाल किया जाता है। और भी अगर मैं इसके एडवांटेज आपको बताऊं तो इसका आपको एडवांटेज हो सकते हैं खांसी, सर्दी, सूखी खांसी, दर्दनाक खांसी, सांस की बीमारियों से ही आपको राहत दिलाती है। तो फ्रेंड्स, ये सब थे इसके एडवांटेज, और डिसएडवांटेज के बारे में हमने बात कर चुका है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, यही था आज के वीडियो में। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट पर पूछिए। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।